हेलो एवरीवन। तो कैसे मानी रोनी की हम आशा करते हैं कि रोनी के ठीक होकर हम लोगों सभी सभी को शुरुआत हो चुका है बट चाय से। चाय तो वैसे हमें डेली ही चाहिए, लेकिन आज सोचे कि चलिए रोनी से शेयर भी कर देता नहीं। और तभी आवाज़ आई सब्जी वाला के। हम गए दौड़ के हस्बैंड के पास और बोले कि जाइए सब्जी लेकर आइए। तो देखिए क्या लेकर आए हैं, कटहल लेकर आए हैं और साथ में पका हुआ केला लेकर आए हैं। तो यहाँ मेरा चाय भी बन चुका है और हम दोनों बैठ के पीने वाले हैं अभी चाय। और बिना बोले पतिदेव ने बना दिया है यहाँ बनाना शेक और इसमें डाल दिया आइसक्रीम। भाई बनाना शेक में आइसक्रीम डाल के पिएला, हमरा तो अच्छा ना लग रहा, रोनी की कैसा लग रहा जरूर बता। तो चलिए नाश्ता पानी हो गया है, अब जा रहे हैं घर का कुछ और काम है करने। मिलते हैं फिर बाद में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।